नमस्कार, आशीर्वाद किचन बाय सुदेश जेठी में आपका बहुत बहुत स्वागत है व्यूअर्स। आज मैं आपको एक टिप्स देने जा रही हूँ कि आजकल आप देखेंगे कि कोल्ड और कफ का बहुत ही हाई सीजन चल रहा है, जिसमें कि हम बच्चों को एंटीबायोटिक देते हैं, मेडिसिन देते हैं, जिसकी वजह से बच्चे की भूख खत्म हो जाती है। तो आज मैं आपको एक जबरदस्त एक नुस्खा बताने जा रही हूँ, जिससे कि बच्चों को, अगर आप बच्चे के बड़े भी अगर इसको खाएंगे तो आपका कोल्ड एंड कफ की बाहर से मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। तो उसमें हमें क्या क्या चाहिए होगा व्यूअर्स, ये मैंने लिया है हनी, और यहाँ पर मैं जो ले रही हूँ दालचीनी पीसी हुई। आप तो जानते हो कि दालचीनी खाने के कितने फायदे होते हैं। आपको इसको कैसे पीसना है, मिक्सी के अंदर इसकी डंडी डालनी है और मिक्सी के अंदर इसको जूम करना है, फिर इसको छन्नी की सहायता से आपने छान लेना है। मैं आपको ये भी सिखाऊंगी कि कैसे बनाते हैं। तो इसमें अब हमने क्या करना है व्यूअर्स, हमने यहाँ पे लेना है कटोरी में मैंने लिया 1 चम्मच हनी, और उसके बाद मैंने लेना है 1/4 टीस्पून ऑफ दालचीनी आपने ज्यादा नहीं लेनी, क्योंकि दालचीनी ज्यादा खाने से भी गर्म होती है ना, तो इससे छाले मुंह पे हो जाते हैं। तो 1/4 टेबल स्पून ऑफ आपने वो लेना है दालचीनी। तो अब इसको आपने अच्छी तरीके से मिक्स करना है। आपने क्या करना, अगर ये बच्चों को खिलाना है तो आपको इसको दिन में 3 बारी बच्चों को 1-1 चम्मच खिलाना होगा। अगर बड़े भी होंगे तो वो भी 3 चम्मच ही खाएंगे, पर कोशिश करें जब अभी आप ये रात को ले, उसके बाद पानी नहीं पीना, सीधा खा के ही सो जाना। आप व्यूअर्स इसको लगातार 2 दिन करेंगे ना, तो आपको इसका रिजल्ट आपके सामने दिखाई देगा। मैं आशा करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। थैंक यू।